An Academy. Let's crack it. यस ओके मारूफ जी, कुछ बताएं अपने बारे में जिसके आधार पर हम आगे के इंटरव्यू को प्रोसीड कर सकें। गुड आफ्टरनून सर, गुड आफ्टरनून मैडम, माय नेम इज मिस्टर एक्स, आई एम फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट संभल उत्तर प्रदेश, आई हैव डन माय एलएलबी बीएलएलबी फ्रॉम रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली इन 2021, आफ्टर दैट आई हैव डन माय एलएलएम फ्रॉम एमिटी यूनिवर्सिटी हरियाणा इन 2022. After that, I have qualified for UGC NET and JRF examination, and currently I am pursuing PhD from Central University of Punjab. Along with that, I have also experience in the law practice at the district court on the criminal side. Also, I have also been selected as a law researcher in Allahabad High Court in 2021. So you have a good academic records and achievement, Mr. Maruf Ji. You have qualified the NET JRF exam, right? Yes. क्या है full form JRF का? Junior Research Fellowship. Junior Research Fellowship. Okay. तो जैसे Junior Research Fellowship होती है क्या वैसे SRF भी होता है क्या? Yes sir. Senior Research Fellowship. तो दोनों में क्या अंतर है? SRF में selection का क्या criteria है? Sir, initially JRF is provided for 2 years. After that, there is a performance appraisal which is done at the RAC research advisory committee at the faculty level. And if they recommend, then the JRF will be converted to SRF, in which we get some enhanced amount of fellowship. Okay, fine. Institution कौन सा है जो आपको जो भी payout वगैरह करता है? आपको अप्रोक्सली 30,000 कुछ मंथली रेमुनेशन मिलता है वहां से के लिए स्कॉलरशिप के रूप में, तो वो इज पेड बाय यूजीसी, इज द पेयर यूजीसी। फुल फॉर्म क्या यूजीसी का? यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। तो जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं इंडिया के अंदर, ऑल यूनिवर्सिटीज वेदर गवर्नमेंट और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज, ऑल आर अंडर द रेगुलेशन ऑफ यूजीसी। यस सर। और यूजीसी का ऑफिशियल वेबसाइट क्या है? UGC.ac.in. आपने बताया कि आप रिसर्चर का काम कर रहे हैं एज अ रिसर्चर, तो कुछ मुझे सोर्स बताएं कि कहां कहां से आप रिसर्च करते हैं। लीगल रिसर्च के लिए आपके कौन कौन सोर्स है? एनी फाइव सर, बुक्स, डिफेंस बुक्स, जर्नल्स एंड आर्टिकल्स, अलोंग विद दैट न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स एज वेल, judicial decisions, and in case, and sometimes we also collect primary data on field. You mentioned newspaper report. Yes. What is the evidentiary value of newspaper report? The newspaper reports are considered as hearsay evidence. Hearsay evidence. And basically, if I ignore the exception, there is any evidentiary value of hearsay evidence? Yes, sir. Under Section 6,
in the case of res gestae, which is the exception to ESF. How? Section 6 is exception of the rule, okay. But how will you connect the newspaper report with Section 6 as evidentiary value being hearsay evidence? No, sir. Newspaper report will not be relevant under Section 6. Then you yourself mentioned Section 6. Sorry, sir, but I was talking about only exception to the hearsay. Okay, fine. Now I'm repeating my question. Newspaper report have any evidentiary value, yes or no? And you answered, yes, it has evidentiary value like hearsay evidence, correct? Okay. So yes. There is no specific provision which is talking about the evidentiary value of hearsay evidence. What is the general rule regarding hearsay evidence? That they must be excluded from the evidence. But general rule is that it is not admissible, no? Yes, sir. In that case, how newspaper report will be admitted? That's my question. Sorry, sir, I might be wrong. Okay, fine. Further, the hometown in which you are residing right now, who is the learned district magistrate there? Sorry, sir, I cannot recall the name. And who is the Chief Justice of High Court of Allahabad? Honorable Mr. Justice Preetinkar Dipak. Okay. Arun, sir. मसरूफ जी ये बताइए कि सीआरपीसी में कहीं ऐसा प्रोविजन दिया हुआ है जो नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल पे बेस्ड है जिसमें ये कॉन्सेप्ट है कि हमको दूसरे एक्यूज पर्सन को भी सुनना है कहां दिया हुआ है अच्छा ये बताइए एक सीआरपीसी में कई प्रोविजन है जो बंदी प्रत्यक्षीकरण इसको बोलते हैं ना अपन एक रीट होती है जो यस सर उसके जैसे एक कॉन्सेप्ट दिया हुआ है सीआरपीसी में इट इज मेंशनड इन सेक्शन 97 कौन कौन सी अथॉरिटी जारी कर सकती है वो वारंट एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एंड जुडिशियल मजिस्ट्रेट जुडिशियल मजिस्ट्रेट आप ये बताओ कि आपने किसी एक्यूज को कस्टडी में भेजा है ठीक है वहां पे उसका कोई मर्डर कर देता है तो उसमें क्या प्रोसीजर अपनाएंगे अपन सर इन दैट केस देयर विल बी अ मैंडेटरी एफआईआर अंडर 176 सीआरपीसी एंड देयर विल बी इन्वेस्टिगेशन बाय द जुडिशियल मजिस्ट्रेट अंडर 176 सबसेक्शन 1A जुडिशियल मजिस्ट्रेट इन्वेस्टिगेशन करेगा कि उस कंडीशन में इंक्वायरी करेगा सॉरी सर इंक्वायरी इंक्वायरी करेगा एक मुझे बताओ कि सेक्शन 209 और सेक्शन 209 और 323 में मेजर डिफरेंस क्या है दोनों में सीआरपीसी यस बेसिक डिफरेंस बिटवीन दीस टू सेक्शन इज अंडर 209 द कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट विल कमिट द फाइल ऑफ द केस टू द कोर्ट ऑफ सेशन बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ द ट्रायल And in section 323, there will be a committal of file to the court of session during the pendency of trial before the magistrate. So session na like koi aisa ek special provision ya session na like seedhe cognizance le sakta us mamle mein. Yes, sir. Except otherwise provided CRPC, which is mentioned under section 199 in case of defamation case. अच्छा किसी को आपने एक ऑर्डर दिया है टेम्पररी इंजंक्शन का और वो पर्सन जो है उसका ब्रीच करता है जो आपने ऑर्डर दिया था टेम्पररी इंजंक्शन का तो उसके अगेंस्ट में आप उसके पे कितना फाइन इम्पोज कर सकते हो या फिर उसको पेनल्टी दे सकते हो या फिर उसको कारागार दे सकते हो क्या कर सकते हो आप फिर देयर इज अ प्रोविजन अंडर ऑर्डर 39 रूल 2A but I am unable to recall the exact amount of penalty or in the detention provided in this. CRPC में से कहाँ provision दिए हुए जहाँ अभियुक्त को मतलब accused की non presence में भी जो proceeding है वो चलाई जा सकती है. It mentioned in section 299. वो तो है और अगर वो नहीं आ पाता है किसी कारण से एक application लगती है वो application किन sections में लगती है Sorry, sir, I'm unable to.
317 और 205 में क्या अंतर है? 317 और 205 में? सॉरी सर, आई एम नॉट रिकॉल। एक लड़की है, वो FIR लिखाने के लिए जाती है पुलिस थाने पे, उसके साथ में किसी पर्सन ने रेप किया है, ठीक है, पुलिस अधिकारी उसकी FIR लिखने से मना कर देता है, तो कोई स्पेशल अमेंडमेंट्स हुए हैं जिसमें उस पुलिस अधिकारी को पनिशमेंट दिया जा सकता है, कहाँ दिए हुए हैं वो? इट इज मेंशन्ड इन सेक्शन 166 AIPC। ठीक है मैम, आप पूछिए। ये बताइए कि क्वांटम मैरिट का कंसेप्ट क्या है और कहाँ पर दिया है? मैम, द कंसेप्ट ऑफ क्वांटम मैरिट हैज बीन प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 65 एंड 70 ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। बेसिकली दिस कंसेप्ट एम्स, क्या 65 और 70 में दिया है, आप श्योर हैं? यस मैम। क्या कॉन्सेप्ट है? बेसिकली क्वांटम मेरिट का कॉन्सेप्ट एम करता है कि अगर कोई भी ऐसा पार्टी जो अनजस्टली एनरिच हुआ है, तो उस केस में वहाँ रेमेडी प्रोवाइड करने के लिए कोर्ट एक तो टेबल। क्या उसे हम अनजस्ट एनरिचमेंट बोलते हैं या क्वांटम मेरिट बोलते हैं? हम क्वांटम मेरिट का मीन्स द कोर्ट डिसाइड द क्वांटम ऑफ द कंपनसेशन टू बी अवॉर्डेड on the basis of merit and the basis of which is unjust enrichment। चलिए ठीक है, आप प्रूफ और एविडेंस में डिफरेंस बताइए। मैम, एविडेंस का डेफिनेशन सेक्शन 3 में गिवन है, दैट व्हाटएवर स्टेटमेंट दैट जज और मैजिस्ट्रेट अलाउ विल बी कॉल्ड एज ओरल एविडेंस एंड दैट अदर document other evidence are called documentary evidence and when they are proved by the witness or any other kind of proof that are allowed under IPC then they can be called as proof। आप श्योर है इस आंसर को लेकर? यस मैम। ठीक है, सेक्शन 309 आईपीसी क्या अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया गया है? रीसेंट सिनेरियो क्या है इसका? नो मैम, नॉट राइट, इट इज वैलिड। केस लॉ बताइए जहां पे से अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया था बट ओवर रूल कर गया। यस, दोनों केस लॉज बताइए। सॉरी मैम, आई एम अनेबल टू रिकॉल राइट। ठीक है, फिर अभी बताइए कि इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस से रिलेटेड अभी रीसेंट एक जजमेंट आया है, क्या आप उससे अवेयर हैं? सॉरी मैम, प्लीज रिपीट। इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस से रिलेटेड एक रीसेंट जजमेंट है, क्या आप उससे अवेयर हैं? यस मैम। बताइए कौन सी जजमेंट है? मैम, I cannot recall the name of the judgment, but it the judgment was about section 65B of the Evidence Act, wherein there is a requirement of certificate from the proper authority in case of admissibility of electronic evidence. Okay, next question, who are exempted from arrest in civil process? Under section 135 and judges and magistrates are exempted under one section 135A only with members of parliament and members of the state legislative assembly or legislative council and even in certain cases women are also exempted in the execution of money। ठीक है, ओके। सो मिस्टर मारूफ अंसारी जी, वी हैव डन विद योर मॉक इंटरव्यू। आपके पास में मुस्कुराहट है? हाँ, ये वाली। यस सर, आई वाज जस्ट थिंकिंग कि इसकी कमी है। जस्ट थिंकिंग ना? यस, इसकी कमी वाकई में है।
देखो हमें एकदम यू एकदम सीरियस स्टैचू की तरह बन के नहीं बैठना है, लाइक जस्ट अ रोबोट. हमें ऐसा लगा एक रोबोट हमारे सामने इंटरव्यू के अंदर अपियर होकर बैठा है, जो सिर्फ होंठ हिलाता है तब जब बोलना होता है, बाकी अदरवाइज एकदम सीरियस टू द पॉइंट जो है बातचीत करने वाला इंसान. ये चीज थोड़ा लैक्यूना में चला जाता है. कई बार पता है क्या होता है कि हम कुछ चीजों के आंसर नहीं भी आ रहे होते हैं, तो हमारा जो वो गेस्चर होता है ना, वो क्या करता है, बोर्ड को इम्प्रेस करता है. देखो बोर्ड को कौन इम्प्रेस करेगा, आपका नॉलेज, आपका गेस्चर, आपका अपीयरेंस और आपका किसी भी चीज को एडजस्ट करने का, किसी भी चीज को मैनेज करने का तरीका है ना, वो डील करता है. तो थोड़ा सा चेहरे पे एकदम स्माइलिंग एटीट्यूड रखो भाई. कोई मतलब आप कोई हम आपको समुद्र में छलांग लगाने के लिए थोड़ा ना बुला रहे हैं, जज बनने के लिए बुला रहे हैं. Yes, इतने सीरियस रहोगे तो बेचारा एडवोकेट आर्ग्यूमेंट ही नहीं कर पाएगा आपके सामने, कह ही नहीं पाएगा. अच्छा ये तो वही जनरल बात, मतलब आपको थोड़ा सा अपना फेशियल एक्सप्रेशन के अंदर सीरियसनेस को कम रखना है, एकदम थोड़ा सा एकदम हल्का सा स्मूदी रहो, हल्का सा जो है थोड़ा रिलैक्स रखो खुद को, स्माइल रखोगे तो और अच्छी बात है. बड़ी प्यारी स्माइल है आपकी, आई एम टेलिंग यू. ओके नाउ अपार्ट फ्रॉम दिस, जहां तक बात एकेडमिक रिकॉर्ड की है, बहुत अच्छा मार्वेलस रिकॉर्ड है आपका एकेडमिक के अंदर, चाहे वो आपके LLB LLM का हो, चाहे आपके वो नेट GRD का हो, चाहे आपके रिसर्चर का हो. मतलब ये चीजें कहीं ना कहीं इंडिकेट करती हैं कि आप एक कॉम्पिटेंट पर्सन है. अगर आप जो चीज सोचते हैं तो आप उसको क्वालिफाई है, जो करते भी है, कंप्लीट करते भी है, और आप जुडिशरी को भी कर पाएंगे. बट साथ साथ में कुछ बातें, जैसे नंबर वन, मैम ने आपसे एक सवाल पूछा कि इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के किसी जजमेंट के बारे में पता है क्या, आपका जवाब आया यस सर, फिर आप खामोश हो गए. आप वेट कर रहे थे कि मैम आप मेरे से पूछेंगे कि अच्छा पता है तो बताओ, नहीं ऐसा नहीं. सोचो अगर मैं आपसे पूछूं कि आपका नाम आपको पता है क्या, आप क्या बोलोगे, हाँ यस सर. फिर उसके एड में अपना नाम एड ऑन नहीं करोगे, वेट करोगे कि मैं पूछूंगा चलो बताओ, अगर तुम्हें तुम्हारा नाम पता है तो नाम बताओ, ऐसा नहीं होता है ना. वैसा का वैसा प्रोविजन के अंदर भी है. तो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के केस में अगर आपको जजमेंट पता था तो यस मैम, देयर इज द सो एंड सो जजमेंट डीलिंग विद द सेक्शन 65B ऑफ इंडियन एविडेंस एक्ट वगैरह. और अगर नहीं भी पता है तो अपने आंसर में कुछ ऐसे एड ऑन करो कि मैम एक्चुअली राइट नाउ अनेबल टू रिकॉल दैट पर्टिकुलर सुप्रीम कोर्ट अथॉरिटी, बट इट्स डीलिंग विद द सेक्शन 65B रिगार्डिंग द रिक्वायरमेंट ऑफ सर्टिफिकेट. कॉन्सेप्ट तो याद रह सकता है ना. यस सर. लेटेस्ट जजमेंट बात तो सर्टिफिकेट की कर रहा है कि सर्टिफिकेट मैंडेटरी है कि नहीं है, उसी के बारे में बात कर रहा है. Yes, आप उस पॉइंट को क्या कर सकते हो, कनेक्ट है जो कर सकते थे. तो अपने आंसर में वो चीज लाओ, खाली यस और नो में स्टॉप नहीं करना है वहां पे. जैसे मैंने आपको बोला अपॉर्चुनिटी ओकेजन, तो आप क्या आपके दिमाग में सेक्शन 7 क्लिक हो रहा है इंडियन एविडेंस एक्ट, होना चाहिए. ओकेजन कॉज और इफेक्ट ऑफ. यस, तो ओकेजन वर्ड आया कि भाई आपके पास 20 डेज का गुड ओकेजन है, तो एग्जांपल सेक्शन 7 का दिमाग में लिंकिंग होना चाहिए. ये हमारी रिकॉलिंग पावर को तैयार करता है. इसी चीज को मैंने वो लिंकिंग चार्ट्स में आपके मेंशन कर रखा है, उसको यूज करो. हार्ड कॉपी नहीं कर सकते, सॉफ्ट कॉपी में करो, लेकिन करो, क्योंकि अभी इस टाइम के अंदर हमें हमारा रिकॉलिंग जितना हो सके मजबूत करना है, नंबर वन. नंबर टू, थोड़ा सा रिवीजन का कमी भी है. एटलीस्ट यूट्यूब की खल्लास क्लास देख लो भाई, तुमसे आपका रिवीजन तो हो जाएगा. CRPC CPC मेजर लॉ का तो कंप्लीट कर लो. जी सर, बात करा था मैं CPC का, आज जो मैम ने क्वेश्चन पूछा अरेस्ट वाला, वो अभी थोड़ी देर पहले मैं रिवाइज कर रहा हूँ. रिवाइज कर, तो कुल मिला के हेल्प तो कर रहा है ना. सर बहुत हेल्पफुल रहती है. हेल्पफुल है तो उसको यूटिलाइज करो. जितनी भी खल्लास क्लासेस हैं, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट लॉ का हो, SRA का हो, जो आपके रिलेवेंसी में कवर हो रहा है उनको कवर कीजिए. आपके जो भी डिस्कशन पार्टनर है, जो हमने पार्टनर बना रखे हैं अलग अलग, उनको भी साथ साथ में डिस्कस करवाएं आप. ओके चीजों को डील करें. एक आप ये भी करें कि आप है ना सेल्फ वीडियो अपना रिकॉर्ड करने की आदत डालो. कोई भी प्रेजेंटेशन है सिंपली, अभी जैसे आपका मॉक चला, इस वीडियो को तो आप 2-3 बार देखना, ये वीडियो का लिंक आपके पास आएगा ना, 2-3 बार देखना. कुछ पॉइंट ऐसे भी होंगे जो आप पर्सनली ऑब्जर्व करोगे, तो थोड़ा सेल्फ वीडियो बोलते समय रिकॉर्ड कर लो, ऑडियो रिकॉर्डिंग कर लो, उसको वापस सुनो मैं बोलने में कहाँ गड़बड़ कर रहा हूँ, क्या नहीं कर रहा हूँ वगैरह वगैरह. तो ये चीजें थोड़ा सा फॉलो करने की जरूरत है. बाकी लीगल कॉन्सेप्ट मुझे ऐसा लगता है कि आपके दिमाग में है तो सही, बट थोड़ा रिविजन नहीं हो पा रहा है. रिविजन करोगे तो अपने आप चीजें रिकॉल आ जाएगी. यस सर. रेस्ट इट्स ओके, बाकी सब ठीक है आपका. थोड़ा सोर्स ऑफ रिसर्च पर, उस पर भी कोई ऐसा पॉइंट मत बोलो जो थोड़ा सा वर्कआउट नहीं हो. अच्छा, आपकी एक अच्छी बात मैं आपको बताना भूल गया, वो ये है कि आपने आर्ग्यूमेंट को अवॉइड करने के लिए जो सेंटेंस इस्तेमाल किया था ना सर, आई माइट बी रॉन्ग, आपके और मेरे बीच में एक आर्ग्यूमेंट स्टार्ट हो गया था न्यूज़पेपर रिपोर्ट की एविडेंशियल वैल्यू को लेकर, है ना. और आपने ब्यूटीफुली, वो मैंने इंटेंशनली किया था, और आपने जान अपने ब्यूटीफुल तरीके से एक सेंटेंस बोल दिया, फिर मेरे पास फर्दर आर्ग्यूमेंट करने का कोई ऑप्शन नहीं बचा कि सर आई माइट बी रॉन्ग सर, बस बात खत्म हो गया यहाँ पे, है ना. सो दैट्स अ गुड गेस्चर.
keep it up. Yeah. Anything else you want to add, sir, ma'am? Sir, one thing I want to ask, and apart from the legal education, I have also done a diploma in a PG diploma A level in the data science using Python. So, क्या मैं उसको add कर सकता हूँ introduction में? Diploma था ना, correspondent था ना? Yes sir. कोई दिक्कत नहीं है. भाई दो regular चीजें साथ साथ में mention नहीं होती है. Yes sir. नहीं सर वो correspondence है. कोई problem नहीं है. You can mention it. ठीक है. Okay. कोई सुनिए. But हाँ, आपने जहाँ से LLM किया है. वन ईयर एल एल एम एक्चुअली क्या है कि अभी अबॉलिश हो चुका है और होने वाला है. आपका वन ईयर एल एल एम पेंडिंग है सर अभी. हाँ अभी पेंडिंग है. तो वन ईयर एल एल एम जहां पर आपने किया है, कहीं उन्होंने ऐसी कोई गाइडलाइन नहीं देगी कि आपको कोर कॉम्पिटेंटली और सोलली जो है कॉलेज से कनेक्ट करना है, वो एक बार आप वापिस चेक कर लीजिएगा. सर वो ऐसा तो है कि रेगुलर था एल एल एम, बट जो जिस डिप्लोमा का मैं जिक्र कर रहा हूँ तो वो करेस्पोंडेंस से ही होता है. जनरली आप मेंशन कर सकते हो. आई एम जस्ट सेइंग यू टेकिंग अ प्रिकॉशन. और एक बार वो जो आपने एलएलएम वन ईयर का कर रखा है ना, क्योंकि एलएलएम टू इयर्स का होता है, आपने वन ईयर का किया, इट्स ओके, परमिशेबल है तभी किया है. बट वन ईयर के एलएलएम के अंदर एक कंडीशन होता है कि यू मस्ट हैव द 100% अटेंडेंस और समथिंग लाइक दैट कुछ. yes, तो वो एक बार आप ऑब्जर्व कर लेना, वहां पे वो कुछ कंफ्लिक्ट नहीं हो. बाकी आप मेंशन करो, नथिंग रॉन्ग इन दैट. ओके Yeah. Thank you so much. Thank you, everyone. I hope you have learned a lot from this mock interview. Yes, sir. It helped very much. Okay. इस वीडियो को अच्छे से वापस जरूर देखना. Thank you, sir. Thank you, everyone. Have a good day.